क्या तुमने सोचा कि हमारे को छींक आने के बाद आँख अपने आप क्यों बंद हो जाती है? बताता हूँ कैसे। वो पहले समझो कि हमारे को छींक क्यों आती है। जब कुछ हमारी नाक में वायरस, परफ्यूम कुछ भी चला जाता है तो वो हमारी नाक में डांस करने लगता है। इसको बोलते हैं इरिटेशन। ये जाता है मैसेज दिमाग को और ये पार्टिकल्स हमारे बॉडी को नुकसान पहुंचाएंगे, इसलिए छींक मारो। मारते ही सब कुछ चला जाता है पर ये रुकने का नाम ही नहीं लेती। देखो, छींक करने के वक्त हमारी आँख बंद हो जाती है क्योंकि वो गंदे पार्टिकल्स हमारी आँख में न चले जाए, इसलिए।